कफ सिरप बड़ कटकणा न्यूज कट परवर्ती प्रसंग एणिकी बिना प्रेस्क्रिप्शन रे कफ सिरप मिलबनी औषध दुकान ओवर द काउंटर मेडिसिन गायब डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन बाध्य देश में औषधर सुरक्षित व्यवहार को सुनिश्चित करने केन्द्र स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय गोटे बड़ पदक्षेप नहीं एणिकी कफ सिरप समेत कौन भी प्रकार सिरप बिना प्रेस्क्रिप्शन रे बाजार में उपलब्ध हेबनी एगुड़िकर ओवर द काउंटर बिक्री पर संपूर्ण कटकणा रोक लग जाइछि। औषध नियम 1945 शेड्यूल के रे एक बड़ संशोधन करा जाइछि। ड्रग्स नियम 2026 लागू करा जाइछि। आज सरकारी गैजेट रे विज्ञप्ति प्रकाश पाइबा सह नुआ नियम सारा देश में कार्यकारी होइछि। पूर्वर घरोई उपचार पर व्यवहृत होता कफ सिरप बटिका इत्यादि को कोहल नियम अंतर्भुक्त करा जाइथिला, किंतु एबे तालिकारु सिरप शब्द को बाद दिया जाइछि। गत किछि वर्ष भितरे कफ सिरप दूषित माने विषाक्त कफ सिरप पी शिशु मृत्युर अनेक घटना सामना को आसाला चर्चा होता। विशेषकर 2025 रे मध्य प्रदेश रे सबस्टैंडर्ड कफ सिरप जो किसी शिशुंकर जीवन जाइथिबा रिपोर्ट होता, जो डाइथाइलिन ग्लाइकल भली विषाक्त रासायनिक पदार्थ मिसिथिला। या पूर्व भारत में प्रस्तुत सिरप को नहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO अलर्ट जारी करथिला। या सहित कोडिन युक्त सिरप अपव्यवहार निशा भावे ताकू व्यवहार बढ़ुची। पिलामान को निज मन इच्छा औषध देवार विपद को दृष्टि रखी ड्रग्स कंसल्टेटिव कमिटी बा डीटैब रो सुपारिश क्रमे सरकार एभली निष्पत्ति नहीं। आम आलोचना करने संपर्क में आम सहित स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर सुनील कोटा जोड़ी। डॉक्टर कोटा स्वागत करी। जो भली भाव में गोटे गुरुत्वपूर्ण पदक्षेप कटकणा सिरप बाबद रे कफ सिरप कथा जमती आम देखुचे माने एते मारात्मक कफ सिरप जोठी माने भय भी रही बिना प्रेस्क्रिप्शन रे सेथिपाई ताकू अनुमति नहीं। निश्चय देखो प्रथम करी कहया चाहिए जे हमर जो कफ सिरप दुई प्रकार थाए। गोटे हमर एंटी कफ सिरप जाको हम एंटी टसिव कहता जोथरे कि सुखिला काश थिबा लोकन क्षेत्र में कफ को दबे देबा पई। द्वितीयत होची एक्सपेक्टरेंट जो मानकर कफ बाहर ताकू काढ़िबा पई बोली। एथिरे देखंतु जो किछिरा भी जो केमिकल व्यवहार होची विशेष करी ड्राई कफ सिरप रे हमें देखि थाउ डेक्स्ट्रोमेथार्फान क्लोरफेनिरामिन से भली हमर कफ सिरप जो एक्सपेक्टेंट रे रहिछि गुआइफेनेसिन एवं एम्ब्रोक्सल एथिरो किछि स्वाद को दबे देबा पई गोटे आपण जंती वर्तमान कहि रखिले डाइएथिलीन ग्लाइकॉल नामक एक केमिकल टी व्यवहार करा जाय जार कि सामान्य मात्रा रे गोटे मीठा स्वाद रहिछि। किंतु प्रॉब्लम कोन होछि ना एहारो जो परमिसिबल लिमिट रहिछि ताहा केवल 0.5% व्यवहार करिया कथा। आपण जो वर्तमान जो विश्व स्वास्थ्य संगठन कथा कहले ता छडा जो किछि विदेश रे मध्य पिला माने हमरो भारत में प्रस्तुत होता कफ सिरप खाई जो मृत्युवरण करते से देखागला प्रायतः 35 रु 48% यही डाइथिलिन ग्लाइकॉल व्यवहार करा जहाँकि बहुमात्रा रे व्यवहार करागले आम शरीर में गोटे डाइग्लाइकोलिक एसिड नामक गोटे टॉक्सिक पदार्थ रे परिणत होता है। ताहार मुख्य माने समस्या होची ताहा किडनी फेलियर करिथाय। ता छडा अर्थात विपज्जनक जदि किंतु साधारण लोक जो माने व्यवहार करछंती तार कौन सी प्रकार पार्श्व प्रतिक्रिया से माने अनुभव करि नाहंती से माने केते सहजरे याकू विश्वास करिवे। एवं द्वितीय कथा होची जो भली व्यवस्था रहिछि प्रेस्क्रिप्शन बिना कफ सिरप पाइबे नाही। काश होथिबो जणे प्रेस्क्रिप्शन पाई डाक्टर पाखकू जिबा एवं तांकठर प्रेस्क्रिप्शन आनिबा आपण जणे मेडिकल प्रैक्टिशनर हिसाब रे याकू किभली देखुछंती केते सहज साध्य लोकंक पाई हेबो। मैं देखो तो निश्चय रूपे किछिटा तो कष्टकर रहिबो काहे कि ता सहित ऑनलाइन रे मध्ये प्रेस्क्रिप्शन भी मिली जाउची। निश्चय देखो जो शेड्यूल के रे रहिथिला तेनु लोक माने आराम से ओवर दी काउंटर रे पाउथिले। किंतु देखंतु ए जो एई एते संख्या रे पिला मानकर मृत्यु घटिबा एवं एते गुडा जो समस्या सामना को आछि ताकू दूर जाय पे एटा गोटे मात्र ही रहिछि। कारण देखंतु गोटे कथा निश्चय जो लोके तो समस्यार सम्मुखीन हेबे। कारण वर्तमान देखिबे यूरोप तथा अमेरिका भली देश रे भी एटा ओवर दी काउंटर ही से मेडिसिन गुडा का व्यवहार होई थाए। किंतु प्रोबेबली मते लागुछि किछिटा सरकार के तरफ भी कटकणा रहिबा दरकार। जो ए जो प्रोडक्शन एजेंसीज रहउचंदी तांकु जेमिति से माने टिके माने नियामक संस्था माने बाउंड्री जेमिति आनंती एवं सेमानकर जेमिति नियमित रूपे जांच हुए सेति प्रति देबा दरकार। कारण खाली जदि डाइथिलिन ग्लाइकॉल नथिले मध्य लोक जदि बहुत दिन व्यवहार करन तांकर देखिबे किछिटा पेटर समस्या स्नायु समस्या एलर्जी समस्या आदि रहिथा। तेणु अंततः डाक्तर परामर्श रे निश्चित व्यवहार करा जेबार आवश्यकता रही ताकू केंद्र सरकार जोर दैछंती। सेथि पई एभली गैजेट नोटिफिकेशन आसीछि। ओवर द काउंटर बिल्कुल बैन करा जाइछि आउ कफ सिरप बा कौन सी प्रकार सिरप मिलिबो नाही। बहुत धन्यवाद डॉक्टर कोटा आलोचना मतामत रखिथारु।